और तो भाइयों कैसे आप सब लोग, स्वागत है आपका गेमिंग ट्रैक के और एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, इस वाले गेम प्ले में मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, तो आप भी ऐसी गलती मत कर लेना। तो पहला फिर आप देख लेना कि मैंने क्या गलती की थी। तो चलो शुरू करते हैं। मैं थोड़ी सी लूट शूट मार लेता हूँ तब तक। तो चलो, हम लोग को टॉमी मिल गई है, तो टॉमी रहने दो, और हेल्थ किट भी मिल गए। तो चलो, M4 भी मिल गई है भाई, काम हो गया। तो चलो थोड़ी सी लूट शूट मार लेते हैं। और मैं आता हूँ अभी दूसरे घर में। तो दूसरे घर में आने के बाद मेरे को एक बंदा दिखता है, तो बंदा दिख जाता है और मैं उसको फोड़ देता हूँ। तो चलो, इस बंदे की तो पेटी बना ली है। तो चलो थोड़ा सा आगे चलते हैं। हमारा एक किल तो हो गया है। और गिरनेट तो भाई लेना ही पड़ेगा, वो तो सबसे फेवरेट है मेरा गिरनेट। चलो, मैं थर्ड हिल पर लूट मारने के बाद मैं स्टेडियम के बाजू में आता हूँ और बंदों को ढूंढने को चला जाता हूँ बागी लेकर। चलो बंदों को ढूंढते हैं। मिल गया, उसकी भी पेटी बना ली। वो भी बहुत था साला। सब बंदे कैंप कर कर बैठे। अभी भी 26 जन बाकी है और 2 ही किल हुआ है। अभी 5-6 किल तो भी होना चाहिए था हम लोग का। फिर भी कोई बात नहीं, आएंगे। जोन जोन जैसे बढ़ेगा वैसे आएंगे सब लोग। ढूंढते बैठते। तो चलो, इस घर में मैं रुक जाता हूँ सबसे पहला। कोई तो भी मार रहा है। अरे भाई, सब बोट ही निकल रहे हैं। ओ भाई, ये बंदा तो बहुत ही तेजी से आया। तो किधर रुकते देखते हम लोग अभी। वो बंदा रुक जाते और इस बंदे को देखो, ये बिल्कुल पागल ही बंदा था। फिर भी कैसे मारा है देखो इस बंदे को मैंने। खड़े होता है, एक भी गोली नहीं मारता मेरे को। देखो क्या भाई, क्या खेल रहा है तू। चलो, इस बंदे को भी पेटी बना ली है हम लोगों ने। तो चलो थोड़ी देर वेट कर लेते हैं, बंदे आते हैं क्या नहीं, तब तक रुकते। कोई तो भी दिख जा भाई, कोई तो भी दिख जा। तो इस बंदे की मैं थोड़ी सी लूट मार लेता हूँ। वगैरह भी, हेल्थ किट चाहिए था मेरे को, हेल्थ किट भी ले लिया मैंने। तो चलो अभी चलते हम लोग, अभी ढूंढते बंदों को। गाड़ी से बिना उतरते देखो कैसा मारे उसको, जीरो, एक भी गोली नहीं मारे उसने। देखो सामने से जीप लेकर बंदा आ रहा है। चलो उसके पीछे पहले चलते हैं हम लोग। भाई प्रॉपर जाना था, उसको तो क्या मारते हैं देखो। रुक गया भी है प्रॉपर। वो आगे आ गई गाड़ी से दे अभी। ये उतरेगा, देखो कैसे गाड़ी से। वो देखो उसको भी बिना
की गोली लगे हुए मार दिया हम लोग ताकि हम लोग पहले ड्रॉप लूट को। ड्रॉप में मिल गए हम लोग को भाई एक क्या होती है। चलो भाई AWM मिल गए, इससे मेरा चिकन डिनर मिस हो जाता है। सिक्स लगा लेते AWM को। अभी तो बंदा दिख जा, भले दूर से ही भले। बंदे किधर छुपे रे भाई। ये बंदे को देखो, टायर ही नहीं, टायर सब हो गए इस बंदे ने। तो वो मार से बहुत लगते जाने दो इस बंदे को। भाई कैसा मारते हम लोग, पीछे नहीं पड़ते इस बंदे का। भाग गया साला। मेरे को बंदा है मेरे पत्ते पर, बाद में पता चला। चलो अभी बंदे भी देखे नहीं रहे, 9 जन बाकी और हम लोग का 6 किल हो गया खाली। अभी तो मिला भाई। ओहो सामने से गाड़ी लेकर बंदा आ रहा है। इस बंदे को भी बहुत ही तगड़ा वाला शॉट देते हम लोग। अरे कैसा मार दिया ना भाई। अभी तो लाइक कर दीजिएगा भाई, इतने अच्छे में वीडियो बनाता हूँ मेहनत करके भाई आपके लिए खाली। तो चलो हम लोग इस बंदे की लूट मारते हैं। लूट मारने की जरूरत नहीं, पहले गाड़ी लेते और भाग जाते। अभी घर में बंदा है और देखो इसके साथ मेरा कितना तगड़ा स्कैम हो जाएगा। मैंने M4 निकाली होती अभी भी मेरे को नहीं मार पाता था। तो देखो भाई लोग, मेरे को लगा कि मैं चिकन डिनर आराम से मार सकता था, फिर भी मैंने AWM निकाली M4 निकलने की वजह से।